इधर मैं इधर देखो इधर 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 दबाना है। इसके बाद इधर में सर्चिंग करना है अपना नाम। इधर में मैं लक्ष्मण मेरा नाम से सर्चिंग करेंगे। देख रहे हैं ऐसे आ गया। ऐसा है नीचे जाने का इसके बाद ऐसे सेटिंग करना है। लक्ष्मण, कोई आपको फोन कर रहा है। लक्ष्मण, कोई आपको फोन कर रहा है। देख रहे हैं ऐसे डाउनलोड करते हैं। लक्ष्मण, कोई आपसे बात करना चाहता है। बात करना चाहते हैं ऐसे बोलते हैं। लक्ष्मण, कोई आपसे बात करना चाहता है। बैक करना है, फिर से बैक करना है। देखो मेरा कैसे सेटिंग किए। सेटिंग में जाके इधर में आके इधर आके देख रहे हैं मैं कैसे सेटिंग आपकी जान का कॉल आया है। देख रहे हैं।